दोस्तों, ये हमारे घर में आए हैं कुछ नए मेहमान। हम इनको मिलवाते हैं। इनको एक्चुअली रेस्क्यू किया गया है कि कोई बिल्ली के बच्चे यहाँ पर गली में फेंक गया था, तो कुत्ते जो हैं वो इनको खा रहे थे। तो ये मैं इनको लेके आई हूँ, तो मैंने कहा चले मैं आपके साथ शेयर कर लूँ। देखिए कितने प्यारे क्यूट से किटन्स हैं, बहुत ही छोटे हैं। पता नहीं किस जालिम ने इनको फेंक दिया है। ये देख सकते हैं आप, बहुत छोटे हैं, अभी शायद दूध पीते हैं। तो अभी इनके शायद फीडर भी अब हम तैयार करेंगे और इनको अब जगह इनकी सेट करते हैं कि इनको किस तरह से रखा जाए। देखिए माशाल्लाह से कितने क्यूट हैं, दोनों हैं। चले, बाकी कुत्ते ने खा लिए थे, यही दो ही बचे हुए थे, तो शुक्र है कि हमने देख लिया है। तो अब आपने ये बताना है कि इसमें से कोई मुझे पता नहीं चल रहा कि कौन सी बिल्ली है और कौन सा बिल्ला है, और आपने मुझे इनके नाम भी बताने हैं कि मैं इन अब हम इसको इसमें अभी शिफ्ट कर देते हैं, फिर इनकी कोई अच्छी सी जगह बनाएंगे। ये देखिए, ये बिल्ला है या बिल्ली, तो आपने मुझे ज़रूर बताना है। और आपने मुझे इनके नाम भी बताने हैं कि इसके हम नाम क्या रखें, ठीक है? अभी इनको पता भी नहीं चल रहा। आराम से ऐसे ऐसे यहीं पे करा, कैसे पता चला। देखिए दोस्तों, ये फीडर भी नहीं ले रहे, पता नहीं इनको पता चलता भी है या नहीं। हाँ, पता चल रहा है। अब इसको इस तरह इनको आहिस्ता आहिस्ता से तरीका आ जाएगा। इसको पकड़ के रखो, पकड़ के रखो। बस बस, थोड़ा थोड़ा ऐसे, थोड़ा छोटे।